बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com। देखिए, हर ग्रह के साथ कोई ना कोई एलिमेंट तत्व जुड़ा हुआ होता है। अगर हम चंद्रमा की बात करें तो सबसे पहले ये समझिए कि आपका जो शरीर है ये जल तत्व से बना हुआ है। लगभग 70% हिस्सा शरीर का जल है और ये जल तत्व चंद्रमा से नियंत्रित होता है। शरीर में जल तत्व की समस्या होगी तो विभिन्न प्रकार के रोग आपको हो सकते हैं, जैसे मानसिक रोग हो सकते हैं, शीतजन्य रोग, कोल्ड कफ की प्रॉब्लम हो सकती है और हार्मोन्स की समस्याएं भी हो सकती हैं। खान पान, जीवनचर्या और रंगों के प्रयोग से आप चंद्रमा को मजबूत कर सकते हैं और जैसे जैसे चंद्रमा को मजबूत करेंगे आपको रोगों से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन आपको समझना होगा कि आपकी शरीर की जो समस्या है, जो बीमारी है, वो किस ग्रह से संबंधित है। अगर वो चंद्र से संबंधित है तो उसके लिए छोटे से उपाय करके आप अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। देखिए, शीतजन्य रोग का मतलब कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है। अगर आपको रेगुलर कोल्ड कफ की प्रॉब्लम रहती है, अगर आपको निरंतर सर्दी जुकाम की समस्या परेशान करती है, क्या उपाय करें? चांदी या जस्ते की एक गिलास ले लें। वैसे बेहतर होगा कि चांदी की गिलास ले लें या चांदी की पॉलिश की हुई गिलास ले लें। जब भी पानी पिएंगे इसी गिलास से पानी पिएंगे और पूर्णिमा के दिन जल में सफेद फूल डाल करके चंद्रमा को अर्घ देंगे। छोटा सा काम है। चांदी की गिलास से रोज आपको पानी पीना है जब भी आप पानी पीते हैं, और महीने में एक बार पूर्णिमा आती है, जल में सफेद फूल डाल करके चंद्रमा को अर्घ दीजिए। कोल्ड कफ की, शीतजन्य रोग की जो समस्या है वो समस्या दूर हो जाएगी। वैसे तो हार्मोन्स के लिए बुध बहुत हद तक जिम्मेदार होता है, लेकिन ये जाने रहिए कि चंद्रमा और बुध का बड़ा डीप रिलेशन है। बहुत सारी चीजें बुध और चंद्रमा में आपस में मिली जुली दिखाई देती हैं। महिलाओं के लिए खास तौर से जो हार्मोनल सिक्रीशन की प्रॉब्लम है वो चंद्र से संबंध रखती है बहुत बार। तो अगर आप महिला हैं या पुरुष भी हैं, चलिए, और हार्मोन्स की समस्या है, थायराइड की है या किसी और तरह के हार्मोन्स की समस्या है, तो क्या उपाय करें? रात में कम से कम 3-4 बादाम पानी में भिगा लीजिए और सुबह उठ करके इसको खाली पेट चबा करके खाइए। सोमवार के दिन सप्ताह में एक दिन उपवास रखिए और सोमवार के दिन सिर्फ फल खाना है आपको, जल पीना है, फल खाना है, अनाज नहीं खाएंगे। और एक चांदी का चौकोर टुकड़ा बनवा करके चांदी की चेन में लॉकेट की तरह इसको सोमवार की रात को अपने गले में धारण करें, आपको लाभ होगा। चंद्रमा मन का अधिपति है, इसलिए अगर कुंडली में चंद्रमा प्रभावित होगा, निगेटिवली, नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा, तो मानसिक तनाव होने की या डिप्रेशन होने की संभावनाएं रहेंगी। अगर आपको मानसिक तनाव रहता हो या डिप्रेशन की दवाइयां खाते हो, अवसाद की स्थिति हो, तो क्या करेंगे? एकादशी का उपवास हर हाल में रखिए। महीने में 2 एकादशी पड़ती है, विधि पूर्वक इसका उपवास रखिए और उस दिन केवल लिक्विड डाइट ग्रहण करिएगा, उससे आपको लाभ होगा। सामान्यतः भोजन में दूध और दूध से बनी हुई चीजों का प्रयोग करने से भी आपको फायदा होगा। खासतौर से दोपहर के भोजन में दही और रात को सोने के पहले दूध लेने से आपको लाभ होगा। रोज रात में चंद्रमा के सामने, चंद्रमा का एक मंत्र है, ओम श्रांग श्रीं श्रौंग सह चंद्रमसे नमः। इस मंत्र का 108 बार जप करिए, आपकी मुश्किलें कम हो जाएंगी। ये जो एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है, यानी मिर्गी की प्रॉब्लम है, यहाँ पर भी बुध बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वो नर्व का, स्नायु का स्वामी है। लेकिन चंद्रमा का रोल आ जाता है इसमें भी। तो अगर एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है आपको, तो एक तो डॉक्टर को दिखाइए, दवाई खाइए और साथ में क्या करिए, रोज सवेरे जल में थोड़ा सा केवड़ा जल डाल करके नहाना शुरू करिए। एक बार में बहुत सारा खाना मत खाइएगा अगर ऐसी समस्या है आपको तो। रात को देर तक जगिए नहीं और सुबह देर तक सोइए नहीं। थोड़ा सा सोने वाला जो पार्ट है इसको बेहतर करिए।
हर महीने की पूर्णिमा और अमावस्या को उपवास रखिए, उससे भी आपको लाभ होगा। और ओम जूम सह माम पालय पालय, इस मंत्र का 108 बार सुबह 108 बार शाम को जप करिएगा, आपको लाभ होगा। ये जो तमाम समस्याएं हैं ना, क्रोध की, चिड़चिड़ेपन की, घबराहट की, बेचैनी की, चंद्रमा इसका शुद्ध रूप से जिम्मेदार होता है। अगर ऐसी समस्या है तो क्या करें? रोज सवेरे जल में केवड़ा जल डालकर स्नान करिए, इससे मन वाला पार्ट बहुत अच्छा हो जाता है। जहां तक हो सके भोजन में तीखी चीजों का प्रयोग मत करिएगा। शीतल पेय, कोल्ड ड्रिंक, चाय, कॉफी, इससे परहेज करिए, कम से कम इस्तेमाल करिए, आपको लाभ होगा। और जिनको क्रोध बहुत आता है, चिड़चिड़ापन बहुत होता है, उन्हें नारियल पानी पीने से या नारियल चबाकर खाने से भी काफी लाभ होता है, ऐसा देखा गया है।